I would have my bachelorette. 10,000 ऐसा क्या है ये जीन्स में कहाँ पे हीरे गड़े फिर आके like when the pizza delivery man is coming to mine. Look at that, you guys. Sheikh Zayed Mosque पूरा ग्रे दिख रहा है धीरे धीरे धूप आ रही है उस पर इट्स व्हाइट मॉस्क बट बादल की वजह से देखो वो पीछे की मिला स्लो एंड स्टेडी इज बिकमिंग व्हाइट सी आई हैव नेवर सीन इट ग्रे लाइक नाश्ता करते करते ऊपर देखिए ना तो व्हाट द हेल एक एक मीनार को व्हाइट होते हुए देखा देखो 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 ठीक पूरा व्हाइट हो गया कैसे ना बादल हटे ना धूप पे से अब इस साइड की बिल्डिंग तक छुप गए क्लाउड्स के अंदर है मेरे को लगा उन्होंने कलर चेंज किया उसे कैसे ग्रे हो गया अब उस टाइप की बिल्डिंग पूरा छुप गया A little later. Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome back to another episode of Travel with Sar. With you and I, we travel together. हम है currently Abu Dhabi में और आज हमारा तीसरा दिन है इधर. We are on an adventure trip over here. The first two days also we've done a lot of crazy, crazy stuff जो आप last vlog में देख सकते हो. और आज हम जा रहे go karting करने to Yas Marina Circuit. This is one of the circuits where the F1 race happens. और जब हम आए उससे एक दिन पहले ही F1 race खत्म हुई थी. So I'm super excited to go back here. I've been here before. It's mad you know when you hear those car ka awaaz especially you're a car freak like me you're gonna love this place wo gaadiyon ki awaaz se kuch hota hai but let's go this is my outfit for today I'm very Kim Possible in this outfit that's what I was going for this is a black mesh top jo maine H&M se liya tha and then I'm wearing a nice like a back stripy bra that I don't think you can see it's missing but just in case it's a mesh top the dhoop lagega to be different ye H&M ye max fashion bahut purana hai ye and I know a lot of you are like ye shorts pe aap links nahi dal rahe ho to get ready with me ka kya fayda shorts pe links abhi discontinue ho gaye to agar main dalungi to bhi aap click nahi kar paoge isliye links nahi dale ja rahe I just wanted to get that out of the way and then I'm wearing my Pull and Bear joggers cargos and my boots let's go Kareem is booked yalla habibi go perfume I forgot perfume This is a torturous way of putting perfume. Let's go. 0.5. This one is ours. Hello, good morning. The Etihad Arena dikhega right mein. Kya hai wo Etihad Arena? Etihad Arena bolega to jaise program hota hai na kuch. हाँ जैसे इंडिया का आईफा आईफा क्या क्या होता है ना हाँ ऐसा बड़ा बड़ा प्रोग्राम होता है अच्छा ये तो मरीना है मरीना सर्किट जाने तेरे छोड़ता है हम लोग मरीना सर्किट बोलते लास्ट में पक्का गो कार्टिंग के लिए इधर आते हैं तो मालूम नहीं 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 आई डोंट थिंक सो क्योंकि ये मरीना है ये बोट्स जहाँ से जाता है मरीना सर्किट मैंने मैप पे डाला है तो अगर आपको ये 8 मिनट दिखा रहा है यही है फिर उसी में जाऊं हाँ हाँ उसी को फॉलो करो यहाँ पे बोट्स पार्क्ड है जहाँ पे रेस हुआ था ना अभी वहाँ पर हाँ जी फॉर्मूला 1 जाओ हाँ You hear that, guys? You hear that testing is happening inside. They're always. Look at that sound. हमको कहाँ जाना है मुझे वही figure out करना है अभी. ये अपन कोई गलत गेट से आए I think. But घुसे तो बराबर गेट से जो 20 बोली थी. चले वो मेन स्टेडियम वाले सर्किट से आर्ट जोन तक हवा टाइट हो गई है दिस
एंटायर थिंग इज द यास मरीना सर्किट गाइस. तो जब ग्रैंड प्री हो रहा था ये पूरा स्टेडियम भरा होगा. एंड दिस वे वी आर स्टैंडिंग राइट नाउ इज द एक्सपेंसिव लॉट ऑफ द टिकट्स. लास्ट टाइम भी हम इधर ही आए थे जेसन और पूर्णिमा लोग के साथ. इट्स लाइक द VIP सेक्शन बिकॉज यू गेट टू सी द रेस राइट हियर. और वहां की पूरा स्टेडियम जब भरता होगा F1 के टाइम, इट मस्ट बी मैड. क्या बराबर टाइम पे है ना अपन, वरना अपने को सुनने भी नहीं मिलता. तू ये ट्रिप पे आके नॉन कार लवर टू कार लवर हो जाएगा. ये रोज अपन कुछ ना कुछ ड्राइविंग रिलेटेड ही करेंगे. Because you're with me, I love cars. I don't like any sports. I don't like football. I don't like cricket. I don't watch any sports. It's only cars that I'm obsessed with. Next time I'm coming to the Yas Marina Circuit, we are definitely vlogging when the Abu Dhabi Grand Prix happens. I really, really want to attend an F1 race. इस बार जेसन ने अटेंड किया, मैंने इतना नजदीक से मिस कर दी. लिटरली मैं आई उस दिन के एक दिन पहले द रेस वॉज हैपनिंग राइट हियर. आई कॉन्ट बिलीव इट. एंड ही वॉज सिटिंग इन द स्टेडियम. नेक्स्ट टाइम मैं उसको बोलने वाली हूँ कि मैं भी आऊंगी. नेक्स्ट टाइम वी आर गोइंग टू बी विद जेसन अटेंडिंग द अबू धाबी ग्रैंड प्री फॉर श्योर 100%. ही नीड्स टू बी द वन टेलिंग मी बिकॉज आई एम सो बैड विद दीज लाइव इवेंट्स. मुझे कभी पता ही नहीं होता कौन सा कॉन्सर्ट किधर. You also in my Spain vlog also Ibiza the party I came to know of the Calvin Harris party that day and I took the tickets that day. So I'm very bad with keeping track of live events. The tracks are so good, you guys. बहुत मजा आया. मैंने गोकार्टिंग पहले भी किया बट ये ट्रैक्स बहुत मक्खन है भाई. मतलब यू कैन गो एज फास्ट एज यू वांट एंड यू विल बी इन कंट्रोल. आई वोंट बी कंफर्टेबल. आई ट्राई. यू वांट मी टू ट्राई? आई ट्राई. सो आई वेंट. अमित वाज टेकिंग माय वीडियोस. नाउ अमित इज गोइंग. आई विल टेक हिज वीडियोस. ऑल द बेस्ट. पहले स्लो जाना और जैसे ही तुम कर्व पे आओगे ब्रेक मारना. फुल एक्सी फुल ब्रेक. मतलब वन एट अ टाइम. मैं दोनों साथ में नहीं कर सकती. दोनों साथ में कैसे करोगे अमित? गो कार्ट आगे नहीं जाएगी. स्पेशली ये जो शार्प कट्स है ना उस पर ड्रिफ्ट करने में बहुत मजा आती है. अबूधाबी रियली हैज सो मच टू ऑफर इफ वन रियली स्पेंड्स देयर टाइम ओवर हियर. मैंने भी आज तक इतना टाइम अबूधाबी में नहीं बिताया ना इस बार बिताया और मजा आ गई. दिस गाय इज ड्राइविंग रियली रियली वेल. आई फील लाइक गोइंग ऑन अ रेस विद हिम. You should have a bachelor. I would have my bachelorette here. Like all my girls come and we all. साथ में जाना चाहिए था. तो और मजा आना. हमें जाके बोलते देखो इसके साथ जाना चाहिए था. Cause he's there. You get a metric. जब मैं अकेली थी तो मैं बोली कि मैं बीच बीच में गाने गाती हूँ बेखबर और मैं अपनी धुन की मैं मस्त चला रही थी. क्योंकि मेरे साथ कम्पीट करने कोई था ही नहीं. If he was tall, I would hit on him, you know. Amit hates to get a tan, so this is his protective mechanism. Tanning is also a part of the adventure, my friend. I know. It's a part of travel with Saad. इस साल हम कहाँ कहाँ जाके टैन लेके आए. अभी करीम्स बुक करनी है बट आएगी किधर वो मैं देख रही हूँ. देखो यहाँ पे सब लोग आस्किंग मी वेयर आई एम फ्रॉम. दे डोंट थिंक आई एम फ्रॉम इंडिया. दे लाइक ओह वी थॉट यू फ्रॉम ब्राजील. कल वो बोल रही थी पिक्सोल में नहीं फरारी वर्ल्ड पे. शी वाज लाइक माशाल्लाह यू लुक लाइक यू आर फ्रॉम ब्राजील. लास्ट व्लॉग में हम फरारी वर्ल्ड गए थे. दिस इज फ्लाइंग एसेस. नाउ वी आर गोइंग टू यास मॉल टू ईट समथिंग. वी आर हियर एंड आई एम हंग्री. शॉपिंग भी करेंगे. दिस इज द सेकंड लास्ट डे. अपने इधर भी आया है ना पॉटरी वन अपने नए वाले जियो मॉल में. एक सोफे का प्राइस क्या है मैंने उधर 4 लाख 5 लाख
वापस आ रहा, देखते तू इधर दे, अरे तू क्यों पप्पा के जैसा बिहेव कर रहे है, पप्पा ही है सच्ची में। एक बार प्राइस देखने का पैसा, 200 का घर में गाड़ी खरीद लूंगा। प्राइस देखने का पैसा थोड़ा लगता है, इधर मेरे को देखने का इधर कितने का। मार्गरेट आंटी हैज वन सोफा फ्रॉम देम, इट्स डैम कंफर्टेबल, सी ना दिस स्पेस इज अ लॉट। 12,600 दिरहम्स इज इनटू 22, करो करो मैथ्स। मैथ अच्छा तो तुम्हें इधर फोटो खींचते तो भी 2 लाख सस्ता है मुंबई। मेरा मैक स्टूडियो आ जाएगा, 20 लाख का एडिट कर लूंगा मैं उसको। अरे रुक रहा, थोड़ा देखते हैं ना कलेक्शन। लुक एट दिस अमित, अमित, अमित। Just imagine this couch in my house and me sleeping with this rug reading my book. I can visualize it. I just need the couch now. मेरे को ना इन लोगों का ये बहुत पसंद है, ये सेम है आई थिंक मार्गरेट आंटी के पास, ये सेम काउच है। हम लोग सोते हैं, मैं ये गद्दे पे, मैं और पूर्णिमा सोए थे उनके घर पे। क्या है इस गद्दे? लंबा चलेगा यार, घर का फर्नीचर है। पॉटरी बार इज एवरीथिंग ब्रो। मेरा सपना है मालूम है कि मैं घर खरीदूंगी, पॉटरी बार का फर्नीचर डालूंगी, एकदम एलिगेंट, एलीट, सुपर कम्फर्टेबल। जो 2-4 लाख के सोफे चल रहे तो हम नहीं कर सकते, उतना तो EMI होगा ना। चल 4-5 साल बाद पॉटरी वन का सोफा होगा मेरे घर। अभी चलो भूख लगी है, अभी IKEA से ही काम चला। IKEA is good, especially for my house ना, I will not be able to put expensive furniture, because ये लोग जो आते हैं ना, स्टैंड, लाइट, ऐसा ऐसा खोजते हर जगह। सोफे बैठने से पहले मुझसे बैठू, अपन पहले खाते फिर शॉपिंग। ये सेल चल रहा है, मैं वही तो बोल रही हूँ, तुम सुनते नहीं हो मेरी बात। पहले हम खाना खाते हैं, चीज केक फैक्ट्री है ऊपर, तुमको खाना है फुल मील एंड चीज केक? वी कैन ईट, लेट्स डू इट। एक्चुअली आई एम सुपर हंग्री, सो वी नीड 1 मील एंड 1 चीज केक। This Candlelicious is huge in Dubai Mall, you know. Shake Shack also we can eat. Let's go to Cheesecake. Where is Cheesecake though? उस साइड है तो। Exactly हमारी मतलब की जगह के बाजू में हमारी दूसरी मतलब की जगह। नहीं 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 नहीं, आप अभी redirect हो जाओ, Pottery Barn नहीं जाने दे रहा था, अभी आपको iMac लेना है। Hello. How are you? Good. How are you? Yes, please. I usually never eat at Cheesecake Factory. I always only take this particular, ये same cheesecake, the original one, which is topped with glazed fresh strawberries. Most popular flavor for more than 40 years for the right reasons, guys. अगर आप ये cheesecake खाओगे ना, you will be ruined. उसके बाद आप कोई भी cheesecake नहीं खा सकते जिंदगी में। ये best cheesecake in the world है. And I'm not even exaggerating. Like even when Purnima, who's a big foodie, when she had it, I'm sure Amit will also love it. He's gone to the loo. And I'll see कि क्या खाना order करना। Usually मार्गरेट आंटी मुझे हमेशा बोलती है कि खाना कहीं और से खाओ और फिर cheesecake खाओ, because it gets very heavy to eat all the food at Cheesecake Factory and then eat the cheesecake. You'll never have space for that. Let's see though today. Skinny-licious hamburger. Does that mean it's like healthy and stuff? That's enough. We've ordered a New York steak and some chicken cookie toast. I already took my first bite for a reel, but I will not prejudice your opinion. But I can tell you it's the best. Just eat the cheesecake. Leave the strawberry for now. Don't joke around with my food. समझे तुम चीज लाइक लव एंड चीज के क्या धोखा कर रहा है अपने साथ मुंबई में। मुंबई में नहीं है ना? क्यों नहीं है? अगर मैं दुबई आई और मैं चीज केक फैक्ट्री नहीं खाई ना, तो मेरा ट्रिप सक्सेसफुल ही नहीं होता। मुंबई में 6:30 हो रहा है, बट अबू धाबी में 5 बज रहे हैं। जस्ट डिसाइडेड टू डू सम विंडो शॉपिंग। एवरीवेयर द क्रिसमस डेकोर इज कमिंग, तो होम सेंटर में भी चेक कर सकते हैं क्रिसमस डेकोर। सो क्यूट, ओह माय गॉड, आई लव क्रिसमस, इट्स माय फेवरेट फेस्टिवल एवर। ऑल द गुड मेमोरीज ऑफ माय लाइफ आर विद क्रिसमस। दिस इज सो क्यूट, उल्टा पुल्टा सेंटा, कितना क्यूट है। हाउ डू दैट मिस्टलटो, सो प्रिटी, मस्त डेकोर किया क्रिसमस का। I really wish Christmas was such a big deal in India also, you know, where you get all these decor pieces. अपने इधर भी home center है, but अपने इधर ये stock नहीं आता। अपने इधर home center में ये सब क्यों नहीं लेके आते इन लोग? लोग सोचा सारे कलेक्शन हमारे पास। ग्रे अच्छा है बिकॉज 59 का है, बाकी दूसरे कलर्स वो 96 का है। अच्छा वो बड़ा है लगता है, बड़ा है क्या? देखो ना, क्योंकि ये भी 59, 220 बड़ा है। इट्स सो सॉफ्ट, दीज ब्लैंकेट्स आर सो, मैं भी सोच रही हूँ ये ले लूं। ग्रे अच्छा है, बट ये मेरी लेंथ का है क्या? बेबी ब्लैंकेट आई लाइक्ड दिस एक्चुअली फर्स्ट, द लैवेंडर, वेरी सॉफ्ट, बट बेबी ब्लैंकेट मेरी हाइट का नहीं है। मैं इसको शुरू करूंगी तो मेरे पे खत्म नहीं होगा, तुम एक्चुअली लगा के देखने वाले हो गया
सॉफ्ट तो बहुत है ब्रो, बहुत सॉफ्ट है। आज ही रख। मैं ये देख रही थी अमित इज लाइक इशू के लिए, एज इशू ने मेरे लिए शुड आई बाय हिम दिस, एज इन इशू आई शुड बाय दिस व्हिच ही कैन वेयर एंड रोम इन द हाउस लाइक सुपरमैन। ये 59 वाले की लेंथ देखना, थ्रो ब्लैंकेट नहीं होना चाहिए, ओढ़ने वाला होना चाहिए। आई थिंक दिस वन छोटी लग रही है मेरे को। के वन पर्सन है, मैं वैसे भी शेयर नहीं करती। कभी पैर निकल जाएगा, कभी सर निकल जाएगा। पैर सर नहीं निकलेगा, किसी को दे नहीं पाएंगे। ऐसे भी नहीं, पर ऐसे भी खींच लेती हूँ जो भी आता है। मेरा तो बेटी सिंगल, इतना सिंगल। ठीक है ले ले, दो ले ले चल। और क्या अच्छा लग रहा है, फूल अच्छे लग रहे थोड़े ब्रांड्स के लिए। इंडिया भी पहुँचना, पहुंचेंगे। तुम्हारे पास बहुत जगह है, 35 का अलाउंस है। ट्रॉली भी खरीदना पड़ेगा। क्यों? मैं कैसे है? नहीं, मेरे व्हाइट वाले सूटकेस में बहुत जगह है। सो क्यूट, सो प्रिटी, लुक एट दिस मिरर अमित, दिस इज द मिरर ऑफ माय ड्रीम्स, सो बिग। मुझे बड़े मिरर्स बहुत पसंद है। कितने क्यूट, और ये देखो कितना सुंदर लग रहा है। कम्फी, नॉट पॉटरी बान कम्फी बट कम्फी। हम दोनों को ये सोफा अच्छा लग गया, हम इसको लेके कैसे जाएंगे? जो पसर गए ना होम सेंटर, दिस इज द सोफा ऑफ माय ड्रीम्स गाइस। आई वांट ऐसा सोफा जिसमें बैठते के साथ तुम धस जाओ, जो आपको अंदर सोख ले। ऐसा सोफा चाहिए मुझे नए घर के लिए। अरे काम करो, एक करो, शूट करो, फिर आके बैठ। मम्मा दिस इज फॉर यू, दिस इज अ डक डाउन फिल्ड सीट। ये फेदर के सोफे होते हैं। दिस इज ऑल्सो अ वेरी गुड लुकिंग सोफा, इट्स नॉट द धसने वाला सोफा बट ये बहुत सही है। और इन लोग के सस्ते हैं यार फर्नीचर। ये एक कुर्सी 1889 के, अमित ये तो सस्ती है। इतना अच्छा वेलवेट है इसका, देख कितना लग्जरी वो है। बट मेरे को इसी बात का डर है मालूम है, मेरी टीम वाले ना और मैं भी खुद इतनी केयरलेस। दिस इज व्हाट आई फियर, दिस इज लिटरली व्हाट आई फियर, बिकॉज़ इवन आई कीप माय पेन ओपन। सी ना दाग लगा है इस पे। कितना हुआ? 4,000 रुपया एक चेयर का। ऑफ कोर्स, अच्छा 10 सॉरी वेरी मच। ओह माय गॉड, दैट वाज सच अ बैड मैच। दिस इज आई डोंट डू फाइनेंशियल प्लानिंग फॉर माय सेल्फ, आई हैव अ टीम। 40,000 भाई, किडनी बेचनी पड़ेगी तुम क्या? सोफे के प्राइसेस है, ये तो पॉटरी वन की प्राइस हो गई होम सेंटर के लिए। 40,000 का एक कुर्सी है, तुम जोड़ेगा तो 2,00,000 का सोफा हो जाएगा। 4,000 में कैसे दे? तो अब भी उठा के लेके चलते देखने लायक कुछ है। छोड़ अभी, अपन जारा जाते हैं अपने लायक की चीजें कपड़ों में। उधर लेडीज है, मैं उधर जा रही हूँ। बोरिंग क्यों लग रहा है H&M? सिर्फ व्हाइट, ब्लैक, बेज और कोई कलर ही नहीं दिख रहा है। सिल्वर, ब्लैक, ग्रे, शेड्स ऑफ ब्लैक, शेड्स ऑफ सिल्वर, शेड्स ऑफ ब्लैक, शेड्स ऑफ ब्लैक, शेड्स ऑफ ग्रे, शेड्स ऑफ ब्लैक, व्हाइट, ब्लैक, न्यूट्रल, थोड़ा कलर इधर है न्यूट्रल में, बाकी पूरा व्हाइट ब्लैक है। देखो इवन द बैग्स आर व्हाइट एंड ब्लैक। अपने मुंबई के H&M में ज्यादा कलर था, इससे ज्यादा था। एक रेड है वो स्टैंड आउट हो रहा है। कार्गोस, ये वॉश्ड आउट लुकिंग कार्गोस, दो मेरी पुरानी कार्गो इससे ज्यादा अच्छी ब्राइट है। आई डोंट नो, आज चलने के बाद इतना यास मरीना पे मेरा 1-2 इंच कम हो गया है कि क्या हो गया है, बिकॉज 44 इन H&M नेवर फिट्स मी बट इट्स फिटिंग मी हियर इन अबू धाबी एंड इट्स लुकिंग सो गुड। इट्स सच अ नाइस फिट, इट्स अ बूट कट जीन्स जो बराबर सारा की हाइट पे भी आ रही है। इट्स नॉट सुपर हाई वेस्ट, इट्स नॉट इधर तक का वेस्ट, बट दैट्स ओके, लाइक दिस इज मिड राइज सो इट्स गुड इनफ। एंड आई लाइक द लेंथ, आई लाइक द बूट कट एंड द फैब्रिक इज ऑल्सो रियली रियली नाइस। और यहाँ पे 46 भी मिलती है। दो और जीन्स उठाई है, मॉम जीन्स, दिस इज अ स्किनी जीन्स विच इज 46 एंड दिस इज अ मॉम जीन्स विच इज 46। यूजुअली अपने इधर तो 44-42 पे ही एंड हो जाता है और मुझे H&M की हाइट भी यूजुअली होती नहीं है, पर ये पहली बार हो रही है तो आई एम डेफिनेटली पिकिंग दिस वन अप। जीन्स इज आल्सो फिटिंग रियली वेल, आई रियली लाइक इट। दिस इज द विंटेज मॉम जीन्स, 469 दिरहम्स, 469 दिरहम्स,
10,000 rupees. What? H&M में जीन्स कब से इतनी महंगी हो गई? हाँ ये सेल पे है, ये 169 की, ये कितने की? 10,000 फॉर दिस जीन्स? फॉर व्हाट? H&M कब से इतना महंगा हो गया? आई रियली नीड टू स्टार्ट लुकिंग एट प्राइस टैग्स व्हेन आई पिक अप प्रोडक्ट्स टू ट्राई. हाउ मच इज दिस? सिर्फ साइज देख के उठा ली. 169, 2000 ठीक है. 10,000 ऐसा क्या है ये जीन्स में? कहाँ पे हीरे गड़े है, दिखाई नहीं दे रहा. दिस इज ऑल्सो नाइस, दिस इज हाई वेस्टेड, तो हाई वेस्ट भी आ रही है, बट लेंथ में ये थोड़ी शॉर्ट है विंटेज मॉम. बट सिंस दीज आर मॉम जीन्स दैट्स फाइन, इट फिट्स एंकल लेंथ, दैट्स ओके विद मी. आई कैन वेयर लॉन्ग टॉप्स, आई कैन वेयर क्रॉप टॉप ऑल्सो विद दिस, एंड द वॉश इज नाइस. और ये 169 की है पक्का. Two new jeans, ye. So I'm very confused, why is a denim for 469 dirhams at H&M? This is also 169. 169? Okay. I was so scared. Why does that say 469 this then? This one is different currency. DH is not dirhams? Dirhams is same like this one. DHS. Yeah, DHS. Oh, okay. So all three, I will take all three then. Three new jeans. Damn cute. Abhi tino nahi lungi. I just tried this billing ke time pe. So this also has this, so I can just make it tighter so it'll become like a parachute. It is a parachute jeans. It will become like a cargo. Aur kafi lightweight bhi hai, to travel mein it'll be very very nice. So I'm getting this also. It's slightly more expensive, but in mein wapas currency ka difference hai, so I don't know exactly kitne ki hai. But I will take this and I will keep another. I think I'll keep the second one only. I'll keep. I'll take the skinny. I'll take the mom boot cut and I'll take the parachute. You can ride all the blue. Much, much later. Room पे आने के बाद I was doing my work over here, Amit was doing his work over here, and then I ordered some takeout from Talabat. Talabat is this like Zomato in Bombay. You can order food. You don't need to order from the hotel, of course. This is Istanbul kebab, it's a shish tauk sandwich, pita bread, hummus, and some veggies. This is our dinner for today. The next day. Good morning. It's our last day in Abu Dhabi, and I'm dressed in a very, very covered outfit with dupatta on my head, so you can of course tell that I am going to Sheikh Zayed Grand Mosque. It's a really, really beautiful mosque. I've been there before, and बहुत बहुत सुंदर है. I've done a very simple makeup, और क्योंकि आज शाम को हम desert safari जा रहे हैं, so this has to last me the entire day. Very dainty jewelry, taken a chikankari dupatta, और ये जो है outfit पूरा ही covered है. It's like a skirt and a top quad set. It's from Modest Essentials. Really nice, so it's cinched at the waist. It's modest, but at the same time it's giving me structure also, so it's cinched at the waist. I really like the fit on this. 9 o'clock onwards you can start visiting the mosque, so we've taken a 9:30 a.m. slot, aur wahan pe sirf 10 minutes ke slots milte hain. So I'm booking a cab right now because we don't want to be late. Our hotel is just 10 minutes from the mosque, kyunki hamare room se hi mosque dikhta hai. Let's go. इतनी लंबी हूँ कि ये पूरा कवर्ड आउटफिट भी मुझे फुल्ली कवर्ड नहीं आ रहा. मैंने इतना उसको नीचे से खींचा है तो भी इट्स नॉट फुल्ली कवर्ड ऑन द लेग, सो आई हैव टू बाय दीज एंड वेयर देम इन माय लेग्स सो दैट माय एंकल इज कवर्ड. As much as I remember, all this is now made. पहले सीधा मस्जिद आ जाता था. First there was no such situation नीचे. अब ये सूख बना है, इधर दुकानें हैं. Haagen-Dazs is there, Cinnabon is there, and they're doing all the checking for the outfit down only. First they used to provide abayas, if I'm not wrong. Now they're not even doing that. They're just making you buy from those shops, जो भी missing है. Queen Elizabeth's outfit is giving, huh? Queen. It's giving that she's queen. This is just tall girl problems.
उसके बाद यहाँ पे मर्चेंडाइज स्टोर है और यहाँ पे दे केप्ट द काबाज ब्लैक स्टोन रेप्लिका. इट्स अ रेप्लिका, इट्स नॉट द ओरिजिनल थिंग, बट इन द ब्लैक स्टोन एट मक्का दिस हैज बीन रेप्लिकेटेड हियर. जस्ट टू एक्सप्लेन द सिंबोलिज्म ऑफ इट. 3 बजे डेजर्ट सफारी अपने को. 3 भी नहीं, 2, 12 तो बज गए. मैंने अभी तक कुछ भी नहीं खाया सुबह से. अभी तक ओनली एट वन एप्पल. यहाँ पे मॉस्क के नीचे इन लोग ने पूरा का पूरा फूड कोर्ट मॉल ही बना दिया. एक्चुअली इट्स कॉल्ड द सूक जामी आई थिंक. एंड सिनेबॉन्स हियर, स्टारबक्स हियर, मैकडॉनल्ड्स इज हियर, टिम हॉर्टन्स इज हियर. अभी 12 बजे तो आई थिंक मैकडॉनल्ड्स इज द बेस्ट बेट. कॉफी प्लस whatever you want to eat. Some quarter pounders for both of us, chicken McNuggets and some more drinks also jo Amit lene gaya. Needed a good burger, dude. Very good hai coffee. More moments later. 2 baje and we are all packed. Everything is there. Only laptop has to go inside that suitcase or wo suitcase zip up ho jayega. Kal jo blanket ki shopping ki thi wo hum haath mein hi pakadne wale. Outfit change number 2 for the day and I'm wearing the same color but a very very different style. This is an accordion dress from Costume Cow. Bahut sundar dress hai. I have the similar one in blue also. I've worn it before. But this one also comes with this particular situation here jo bahut hi sundar is a window to my tattoo. It looks so pretty and I've just kept my hair open but I'm pretty much gonna tie it during the desert safari because desert safari mein aisa gaadi leke jaate ho chakkar aa jati hai. Main desert safari ke liye boots pehnne wali hu. Mostly photos lete samay I will like remove the footwear and just keep like nange pair. And apart from that we are all good to go. It was a very very nice hotel, so comfortable, so beautiful. People are like sunbathing outside and it's a nice warm sunny day. Aaj bahut full hai hotel because of I think national day, UAE national day, so a lot of people have come. And Mr. Amit spends a lot of time on his phone. I'll tell you all guys, सुबह उठते नहीं क्या है आई हाय. हाँ जिम्पल्स का शूट किए थे ना. कितने साल नहीं किए तो शूट कर लिया परसों तक. आज एडिट पे बैठा था उसका स्टोरी था 2 साल पहले. इन वेरी वेरी एक्साइटिंग न्यूज, इम्पल्स कॉफी हैज गॉट द बेस्ट गोरमे कॉफी ब्रांड अवार्ड इन द लक्स लाइफ मैगजीन एंड फॉर 2023. सो दैट वॉज समथिंग. व्हेन आई वाज एट शिगजैग मॉस्क आई गॉट द मैसेज ऑन द ग्रुप एंड आई वाज सो हैप्पी. आई न्यू दैट वी वर नॉमिनेटेड इन द कैटेगरी बट वी वन द बेस्ट कॉफी ब्रांड ऑफ 2023. आई एम सो हैप्पी बिकॉज ऑफकोर्स इम्पल्स इज माई बेबी. आई एनीथिंग दैट हैपन्स विद इम्पल्स मेक्स मी वेरी हैप्पी. अभी 3 December को हमारा सेकेंड एनिवर्सरी है. 2 साल मैंने कंपनी चला ली, वो बड़ी बात है. हम लोग लगेज इधर ही छोड़ रहे हैं बिकॉज द डेजर्ट सफारी कार ऑल्सो हैज अदर पीपल एंड सो मच लगेज विल नॉट बी हेल्ड इन द कार. द टूर गाइड सेड दैट ही विल ब्रिंग अस बैक हियर आफ्टर सनसेट, टेक द लगेज एंड देन गो टू द एयरपोर्ट. हमें तो ड्रोन ले रहा है फाइनली, शायद उसको ड्रोन उड़ाने मिलेगा शायद. मैं तो बुक पढ़ने के लिए रेडी हूँ. Sarah's new friend. We just made friends in this van. And I'm from Romania, I'm Camelia. And it's our first time here in Abu Dhabi with my husband. And she's also a content creator. And now a follower of Sarah. Are we stopping? Yeah, so you can have your pictures of the cameras. Oh, camera perfect. Camel selfies. Yeah. What cuties. Why are you all standing here for us to take photos with you all? I am very scared to touch them. I don't know why. He's gonna kick me or eat me. Hi. Cute. So cute. I told you they will attack me. Usko kuch bhi achhi lag rahi thi, but I got scared. It's such a big animal. I think this is how people feel around me. He tried to lift his leg, you all missed it. He's just doing it when the camera does not roll. I did not understand what you said. She has a fly on her eye. Yeah, they're really hungry. They're looking at only the food. उधर उनका खाना है, उसी को ध्यान दे रहे हैं. उनको हमारी नहीं पड़ी है, which is fair, I mean. हमें देख फोटोग्राफी को देखो, हाथ में 2 लाख का कैमरा है बट फोन से ही फोटो लेना है. और फिर जब मैं बोलती हूँ फोन से फोटो लेना है तब नहीं लेते हो. फ्रीडम, फ्रीडम ऑफ द कैमल. सब खाने के लिए भागे. सो क्यूट. इट्स लाइक व्हेन द पिज्जा डिलीवरी मैन इज कमिंग टू माइंड.
literally sat in the sand for photos. For what photos we've got, you guys. Maza aa gaya. Abhi to Lara is a good decision. I have been. First two days we were only shooting on my phone because आधी जगह पे उसका कैमरा अलाउड नहीं था और आधी जगह पे उसका कैमरा जस्टिस नहीं दे रहा था बिकॉज लाइट वॉज नॉट फेवरेबल. तो हम लोग फोन पे ले रहे थे. He was so upset, but finally आज उसका पूरा टैलेंट यूज हुआ है, उसका कैमरा यूज हुआ है. अब वो ड्रोन भी उड़ाने वाला है तो उसकी पूरी मुरादें आज पूरी हो रही है. फोर्थ डे पे सुबह वी वेंट टू शेख ज़ायद आल्सो. ही गॉट ब्यूटीफुल फोटोज लाइक दैट यू विल ओनली गेट टू सी ऑन माय इंस्टाग्राम. इट्स लाइक द प्रॉपर पिंटरेस्ट अबू धाबी कैन यूज दिस ऑन देयर मैगजीन कवर. फोटोशूट दैट वी बोथ आर डूइंग ओवर हियर जस्ट द टू ऑफ अस. दो हमारे पास बड़ा कोई प्रोडक्शन तो है नहीं. हमारी गाड़ी है ये रेती में. कमला वेंट इन अनदर कार बिकॉज हम ये गाड़ी लेके एयरपोर्ट जा रहे थे. अभी हमारी गाड़ियां सेपरेट हो गई है तो हम खाली मिडवे तक ही दोस्त थे. उसके बाद हमको अपने अपने रास्ते जाना पड़ा बिकॉज इट्स हर फर्स्ट डे इन अबू धाबी. शी इज ऑल्सो कम विद विजिट अबू धाबी फॉर द कैंपेन. ही वांट्स टू टेक अ ड्रोन शॉट नाउ सो ही इज मेकिंग मी डू ऑल दिस वर्क टू बी हिज मॉडल विच इज फाइन विद मी बिकॉज आई लव डूइंग दिस. Look at that sky at the back. Let me focus. Look at that. The sun is like heavy in the clouds. It's beautiful. Aaj aapki sare investment vasool ho rahe hai na? If you are going to a desert, I think boots are the ideal footwear. बिल्कुल धस नहीं रहे. मुझे ऐसा लगा था कि इसमें हील है तो ये धसेगी बट नहीं धस रही. इट्स सो कम्फर्टेबल फॉर मी टू वॉक एंड पोज एंड गिव माई शॉर्ट्स. लास्ट टाइम मैं क्या पहन के आई थी? स्नीकर्स पहन के. जॉर्डन ही पहन के आई थी ना पूर्णिमा के साथ आई थी तभी. वो लाल वाले जो आप लोग बहुत बेजार गए हो देख देख के. आई नो यू विल गेट टायर्ड ऑफ सीइंग मी इन द सेम आउटफिट बट आई मीन जॉर्डन है यार. महंगे है वो. ये ट्रिप खाली चार दिन का था. आई कुड पैक लाइक अ लॉट ऑफ हील्स, अ लॉट ऑफ आउटफिट्स एंड लॉट ऑफ ऑप्शंस बिकॉज चार दिन का था. उन्होंने मुझे 35 केजीज अलाउंस दिया था. जब मैं जापान गई थी 15 दिन के लिए आई जस्ट हैड 23 केजीज अलाउंस. तो आई हैव टू पैक माय फुटवेयर अकॉर्डिंगली. इस बार मैं बूट्स भी लाई जॉर्डन्स भी लाई, सब कुछ लेके आई. यूजुअली आई एम अ ट्रैवलर सो आई प्रेफर गोइंग एक्सप्लोरिंग एंड देन द फोटोज जस्ट कम नेचुरली एवरीवेयर. अमित एंड हिज टॉयज. He's running and the drone is running behind him. And I'm trying to chase the sunset. But the sun is gone a little door piche. Sal, humne kahan kahan se sunset nahi chase kiya. We went to the mountains, we went to the island, we went to Andamans, we went to Japan, to Shibuya Sky and chase the sunset. Abhi hum Abu Dhabi mein desert mein chase kar rahe. Bahut sare sunsets chase kar liya. Ye saal maza aa gaya. Travel with Sal in 2023 has to be iconic. I don't know, agle saal mein kar paungi ki nahi, but I'm just very grateful for all the travels I did this year. Because they were something else. Each and every travel was something else. Alag adventures, alag sceneries, alag mazze aur alag stories aur drama bhi utna hi hua travel pe. I think Abu Dhabi mein at least drama we didn't have to. Even Andamans, apart from my fear, I don't think there was anything wrong. Alhamdulillah that happened. Aaj Abu Dhabi ka last day hai, so I think I'm allowed to say that. Which I hope I don't jinx myself. Look at the sun that's hiding behind. Sky is like this beautiful purple color. Last time Dubai mein itna sundar nahi dekhne mila tha. One hour later. Look where we are. We are back in the room. The room is nice and clean. मुझे लगा हम लोग किसी को बेच देंगे because आज national day है और हमने बोला था कि हम check out करने वाले before we left but they didn't sell our room to anybody. They were like आपका booked है. Actually आज रात के लिए भी हमारा room booked है because the flight timings में the team messed up a little bit and gave us like the 12 o'clock flight while I had asked for the 2 o'clock वाला flight. But no problem. It's like 2 घंटे का ही difference है और अभी बज रहे हैं 7. तो आज सनसेट जल्दी हुआ बिकॉज विंटर का सन था ना तो बहुत फटाफट सेट हो गया. तो हम लोग फटाफट निकल पाए. वी डिडंट वेट फॉर द बेली डांसिंग एंड द डिनर बिकॉज वी वुडंट हैव बीन एबल टू मेक इट फॉर अ फ्लाइट. हमारा लगेज नहीं है. हमारा लगेज कौन सी में तो वो आ रहा है. तो हम दोनों नहा धो के थोड़े फ्रेश हो जाते हैं. आई रिमूव दिस मेकअप. द मेकअप जस्ट आई वाज टेलिंग अमित दैट ओनली कि लुक एट मी, दिस इज द सेम मेकअप दैट आई केप्ट फ्रॉम शेख ज़ायद. सुबह से यही है. क्या की मैंने सुबह के बाद सोचो. लेटर दैट नाइट मैं नहा ली और फिर ना मैं अमित इधर बैठ के कार्ड कॉपी कर रहे हैं और मैं रामेन बना के खाई. मेरी पूरी होंठ जल. मैं कब से उधर बैठ के मैं टैब पे यूट्यूब देख रही हूँ और रामेन खा रही हूँ एकदम स्पाइसी वाला और हवा से खा रही हूँ. अमित बोलते इतना जल रहा है मैं खाए जाए.
मैं तो नहा धोके क्लीन हो गई हूँ. तुम नहाओ ना भाई, 30 मिनट्स में निकलना है अपने को बम्बई की ओर. मेरे में बहुत चूल्हा है रामेन खाने के लिए, मैं कितना भी तेज खा लू मैं इमीडिएटली उसके बाद मैं कोई डाइट कोक. मेरा फोन चार्ज हो रहा था इसलिए मैं आपको व्लॉग नहीं करी थी. कुछ मुझे बम्बई तक चार्जिंग चलाने की ना, फिर फ्लाइट में मेरे को इरिटेट करेगा तो मैं फोन की ओर ही देखूंगी, गाने सुनूंगी. सो क्यूट बाई रहा है. आपको बाथरूम में बता दी, बाथरूम में बेस्ट लाइटिंग है. बाथरूम गीला है मेरे नहाने से. You know, ramen gives you a natural lip job. Look at my lips, they look like 2x. अब आपका क्या होगा बाबू? इसको इतना नहीं पसंद है ये सब इंस्टेंट खाना. एकदम पप्पा के जैसा है पूरा. अमित के साथ ट्रिप पर ट्रैवलिंग विद माय फादर, ही रिपीट्स वन थिंग लाइक 10,000 times एंड ही क्रिब अबाउट द स्मॉलेस्ट थिंग्स 10,000 times. एंड आई एम लाइक बस अमित अवे बस. गाड़ी पे लगा था ना भूख. कौन कैरी किया था? या ही कैरीज फूड आल्सो लाइक माय फादर. ही कैरीड द सैंडविच व्हिच आई ऑर्डर्ड कल रात को. बहुत एक्स्ट्रा खाना हो गया तो बच गया था. तो मैं जो पैकिंग गई थी मैंने ली ने, मैं बोली अभी हम वापस नहीं आ रहे होटल रूम में जाने तो कौन खाएगा, एयरपोर्ट पे नया खाना खरीद के खा लेंगे. इसने लिया था और अभी मैं गाड़ी में, मेरे को भूख लगी थी तो उसने मुझे दिया भी. मेरे को बहुत भूख लगती है इसमें. कितना खाया मैं, जितनी बार मैं अमित को बोलती हूँ मुझे भूख लगी, इज लाइक व्हाट इज न्यू बिकॉज आई ईट सो मेनी टाइम्स आई फील हंग्री. ये एक रामेन बच गया था, ये मैंने बना के खाई. द बुलडक द स्पाइसीएस्ट वन, आई लव दिस वन. इट्स हलाल आल्सो बाय द वे. अ लॉट ऑफ पीपल आस्क मी इफ रामेन इज हलाल. दिस बुलडक वन इज तो हलाल, बाकी आई डोंट नो. सब ब्रांड्स का ये इंडिया में मिलता है. मैं स्विगी इंस्टामार्ट पे मंगा लेती हूँ. नहाने के बाद भी मैंने अपना सूटकेस पैक कर लिया वापस. दो अमित has to pack my this suitcase because he's using my laptop because babu ka laptop hi nahi. ab bole nahi vlog mein aapki dukhi dastan. his laptop is acting up and how it's not opening to the password jo dal raha hai. kal raat ko uske laptop mein 512 GB ke laptop mein bata raha tha 800 GB full hai. to na to wo edit kar pa raha hai na to wo kuch copy kar pa raha hai aur ab to wo open bhi nahi kar pa raha hai kuch password se open hi nahi ho raha uska laptop. which is fine with me cuz I anyways don't need it. I am sitting and watching himadri's video on youtube. ये लोग इधर खा रहे थे बन मस्का एंड थिंकिंग ऑफ मी. मैंने पहली बार बन मस्का ना सारा के साथ खाया था. वो जब गए थे ना गुड लक कैफे. गुड लक कैफे बैंड्रा में. ए फ्यू मिनट्स लेटर ऑफिशियली चेकिंग आउट ऑफ दिस ब्यूटीफुल होटल. दो तीन बार हम जाके वापस आए. अब बस हम अबू धाबी पक्का निकल जाए. तुझे सदा नींद, जैसे मुझे सदा भूख लगती है सदा नींद आती. ये गाड़ी में भी सो जाता है मालूम. हर 10 मिनट में ये सोता है पावर नैप पर. कहीं भी आने का टाइम मिले टिक जाएगा. अंदर होटल दिया लेकिन बाय. थैंक यू. लगेज हैज टू बी लोडेड. या थैंक यू सो मच. The one good thing that has become of coming with you. सारा लगेज उठा लेता है. Very good. जिंदगी का बोझ उठा लेता है. चले घर. Let go. Flight has been delayed, you guys. हमारी ये फ्लाइट है UK 256 विस्तारा की. हाँ अभी बोलो चेक इन ओपन बट इट सेज इट्स नाउ एट 1:15. 45 मिनट्स जी ले. क्या अल्फाबेट पे चेक इन ओपन है? रो नंबर के. चेक इन बैगेज ड्रॉप डी एन ई. इधर है सी. इधर है इस साइड. मस्त एयरपोर्ट एकदम सेक्सी. के तो लिखा था उधर बट इधर एयर अरेबिया लगा विस्तारा दिस साइड. लिटरली एन इटर्निटी लेटर आफ्टर द लगेज चेक इमिग्रेशन ऑल ऑफ दैट मेड इट एट ड्यूटी फ्री. आई वॉज एट द डियोर काउंटर जस्ट स्मेलिंग सम परफ्यूम्स. आई वॉन्टेड टू स्मेल दिस वन. ये वाली मुझे काफी कूल लगी. इट्स टोबा कलर बट इट स्मेल सो मच लाइक टोबैको एंड हु वांट्स टू स्मेल लाइक दैट आई डोंट नो. बट ये वाली मैंने बहुत सुनी हुई. ये बार की उनके क्रिसमस वो एडवेंट कैलेंडर में उन्होंने दो डाली थी. आई वांट टू स्मेल एंड सी व्हाट दिस स्मेल्स लाइक. आई एम नॉट एंजॉयिंग दिस. उसको समझा भी नहीं पा रही हूँ आपको. काफी अल्कोहलिक स्मेल कर रहा है. इट्स नॉट दैट. Not that great, right? Not like a Sauvage or a Miss G or something. देखो एड चल रही है उसकी. काफी मैंने हाइप सुना है. इनकी ढक्कन ही इतने भारी है और परफ्यूम काफी अच्छी साइज की है. वेनिला डियोरामा. Let me see this. मैं अपनी फ्रेंड से मंगवाती हूँ. अगर मैं परफ्यूम स्मेल कर लेती हूँ एयरपोर्ट पे और फिर मेरी फ्रेंड मुझे ला के देती है. तो हस्बैंड इज इन दिस बिजनेस ऑफ परफ्यूम्स एंड शी गेट्स अ वेरी चीप. ये कौन सा ब्रांड है? पेनहैलिगन्स.
भाई बॉटल तो देखो क्या बॉटल है अमित. विच इज योर बेस्ट सेलर? कैन आई स्मेल दैट? व्हाट आई स्मेल डू यू लाइक? आई एंजॉय मस्की मस्क ऑफ वेनिला स्मोक्ड. दिस इज द कॉफी मस्क. दिस इज कॉफी. दिस हाउ मच इज दिस? 882 दिरहम्स. 882 दिरहम्स. हाउ मच इज दिस? 1000. कैसे? मेरा मैथ्स तो बड़ा पुअर है भाई. रेवा दे. नाइस. वेरी यूनिक. This is so good. This is it. Hard. Fresh. What, which one is this? This is Impressa. Impressa. It's with the patchouli. Yeah, you can smell the freshness of patchouli and bergamot. 786. This is a premium collection. It's an exclusive collection from the Penhale that they launched it. They select it for an exclusive. Oh. Not everywhere will find it. If I'm ever dating anybody, I'm going to make sure that the man is smelling like this perfume. Okay, like it's that. Literally, you can see that all samples are the most expensive. Because I think they are one of their best sellers. It's Jazz Club from Replica. It's very expensive. Hera? 11-12. इधर 11-12 की मैंने दुबई सेफोरा में 10 की देखी थी. इट लिटरली द फ्रेग्रेंस डिस्क्रिप्शन इज हेडी कॉकटेल्स एंड सिगार्स. लिटरली दिस इज द डिस्क्रिप्शन ऑफ द परफ्यूम. ये लोग ने उल्टा रखा है. ये इधर आएगी. दिस इज द वीक इन योर नीज काइंड ऑफ फ्रेग्रेंस. वेरी वेरी नाइस. आई हैव नेवर ट्राइड सॉल्टेड कैरमेल ट्विक्स. टेक वन पैकेट. ईशान के सब चिची चॉकलेट अच्छी लगती है. आई एक्चुअली वॉन्टेड टू गेट हिम द मिल्का cookie but it is not there. Dubai's Kit Kat is the best you guys. So I'll take a big packet of the mini. Baklava mummy ko chahiye tha but baklava mein inke paas achhe options nahi. Thank you. Kafi mare hue lag rahe hain baklava ke liye. Matlab dabbe pe itna sundar nahi dikh raha hai. Doesn't look that great so I'm not going to pick it up. Patchy should I take a patchy for mamma? She loves patchy. Chotu sa I'll take only for her. This is mint chocolate na? Napolitans. I'll take one. Wings hai. You want the wings na? Wings to for sure. Ek Long Island aisi lungi to puri flight out ho jaogi. सर दुखा तो मन तो अभी बर्गर का कर रहा है. तुम्हारा बर्गर का मन कर रहा है तो बर्गर की तो सारी दुखा रही थी. ईट व्हाट एवर यू वांट टू ईट बाबा. उदय बर्गर्स विल बी यम्मी बर्गर. तुमको भूख लगी थी ना? और एक एक और बर्गर ही मंगा लेते. कितना बड़ा है टाकोस. आई मेट लाइक द स्वीटेस्ट सारा स्क्वाड ओवर हियर व्हाइल आई वाज सिटिंग. शी जस्ट केम एंड शी इज ऑन द सेम फ्लाइट विद मी. स्वीटेस्ट स्वीटेस्ट पीपल. 115 निकलने वाली थी जो हम आए थे वो अब 150 निकल रही है. 50. हमारे पास आज रात का रूम था. हम डेजर्ट सफारी भी आधा छोड़ के आए. हम सो सकते थे रूम पे. अमित को अब इतनी नींद आ रही है ना. सुबह लैंड होएंगे मतलब मुंबई. पहले हम 4 बजे लैंड होने वाले थे. अभी हम 5:30-6 बजे लैंड होएंगे. मैं तो सोती भी नहीं हूँ फ्लाइट पे. तो आई डोंट नो व्हाट आई एम गोइंग टू बी डूइंग. जस्ट सिटिंग एंड रीडिंग माय बुक. Sitting so far away from our gate. We are literally running at this point. Even though there was a delay, हम अभी boarding के 5 मिनट दूर है. अगर हम 5 मिनट में नहीं पहुंचे तो boarding gate बंद हो जाएगा. Where we are sitting उधर से this is at least 2 kilometers more than that. A8 हमारा gate है. अभी आ जाना चाहिए था. खाना खाने के बाद हमारे बैठ के बुक पढ़ रही थी. अमित सो गया था. अभी फ्लाइट डिलेड में भी शायद हमारी लास्ट कॉल पे नाम अनाउंस हो गया. लास्ट कॉल वैसे अनाउंस तो हो रहा है. अपना ही नहीं हुआ अब तक. ये है ना. ना डिले करनी है बता. छोड़ के जाएंगे तो कैसे चलेगा. मेरिट यू गाइस. चलो भाई फाइनली बोर्डर. गोइंग टूवर्ड्स द प्लेन. लेट्स गो बैक टू बॉम्बे फॉर न्यू ईयर्स दिस टाइम. एंड क्रिसमस घर पे मनाएंगे इस बार. मुझे DMs आ रहे हैं कि अबू धाबी में इस बार पैलेस जैसा न्यू ईयर्स बनाओगे. ऐसा नहीं है. आई एम गोइंग बैक होम फॉर क्रिसमस एंड फॉर न्यू ईयर्स. आई एम गोना बी विद माय फैमिली. एसी भी नहीं चल रहा था. मम्मी इतनी गर्मी है. हुडी के अंदर में नहा चुकी हूँ पसीने में. धूप वाली मला. सत्तू व्हाट्स अप. हाय पंचक. ब्रश कर रही. व्हाट यू वांट मा. व्हाट यू वांट मा. व्हाट यू वांट. माय न्यू ब्लैंकेट दैट आई एम गोइंग टू यूज. आई आस्क्ड फॉर योर बकलावा. इट वाज नॉट द बैड क्वालिटी बकलावा. व्हाट इज दिस.
Oh, Patty, yeah, yeah. And I got baklava was not there. No, the good, the not for you. It's for the house, anyways, where you eat chocolate. This I got for Ishu, Twix, salted caramel. Oh, very nice. Milka also biscuit, जो भी अपन खाते usually वो नहीं था. KitKat उसको पसंद. You have one KitKat machine for me and for Tisha. For you and for you. That's all you guys for my Abu Dhabi adventures all complete. I hope you all enjoyed. Itne dinon baad main outro kar rahi hu because I was just unpacking and settling in. Right now I'm settling in between two houses, so it's very new for me. And kaafi alag hai to be able to shoot in this two house wala setup. Is like aadha time to mera cardio hi ho raha hai. Upar se niche samaan lao, so niche se upar samaan lao, aadhi cheeze niche reh jati hai, aadhi cheeze upar reh jati hai. So it's a whole new adventure all over again, which you will get to witness in Hustle with Sass. So don't forget to subscribe to my channel and stay tuned. If you like this video, don't forget a big thumbs up. For DJ Sasquatch Shoutout goes to Hiten Bansal. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be part of DJ Sasquatch Shoutout, you know what to do. Hit subscribe button, bell icon right next to it. And also leave a comment down below saying hashtag Sarah Squad and chance part for my next video, Sarah Squad Shoutout. I will see you guys very soon in another video. Bye guys, love you. Mwah.